जी अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त, आपका भाई लाइजी माई फ्रेंड। आप सुनाएं, कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। और नए व्लॉग के साथ कुछ मैं सामान नया लेके आया हूँ, काबली। तो वो आपको चेक करवाता हूँ और उसके सारी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास 3 एग्जॉस्ट आए हुए हैं, तीनों के स्पेक्स और डिटेल आपको बताता हूँ। ये है जैस्मा का 3 इंच फ्री फ्लो एग्जॉस्ट, 3 इंच में, जो क्या कहते हैं प्रोजेक्ट गाड़ियों में आपके काम आ सकता है और सिर्फ जो ड्रैग वाली गाड़ी उसमें काम आ सकता है। ये वाला एग्जॉस्ट जो है, ये है हमारे अफनान भाई का, जो क्या कहते हैं बी टर्बो हो रही है। ये इन्होंने ब्रांड न्यू मंगवाया हुआ है। अगर इसकी मैं आपको कीमत बताऊं तो आप एक दफ़ा परेशान हो जाएंगे, तो इसलिए सिर्फ आपको गेड़ा कराता हूँ। इसमें ये क्वालिटी है कि ये इसके ऊपर ये मोटर लगी हुई है। जैसे आप देख सकते हैं कि अगर आप डेली चला रहे हो तो इसमें से रिलीज होगी हवा, जो एग्जॉस्ट वाली होगी। और जब आपने मिसाल ड्रैग करना है या आपने गाड़ी भगानी है तो आप ये मोटर ऑन करेंगे तो ये बटरफ्लाई ऑन हो जाएगी, तो ये फ्री फ्लो हो जाएगा। तो ये दो काम करता है, चैम्बर्ड एग्जॉस्ट भी चलता है और ओपन एग्जॉस्ट भी चलता है। और जो ये वाला है ये प्रॉपर चैम्बर्ड एग्जॉस्ट है और ये 3 इंच के अंदर है। जैस्मा मेन फैक्ट्री FG के, इसका 3 इंच इन है और 4 इंच आउटलेट है। ये यूज़ में है और ये हमारे भाई हैं इकोड वाले, उनको दे दिए है। और ये चेक करें जैस्मा, ये सामान मेरे पास आया था, इसमें से ये सेल हो गया। ये अफनान भाई का है और ये अभी मौजूद है। उसके बाद मेरे पास स्विसर आए हुए हैं, इसमें से आप देख सकते हैं इंची वाले, ये ब्रांडेड है, लोकल नहीं है। ये सेट है और इसमें 4 इंच, इसमें 4 नट मेरे पास है, आधे इंच में, पौने इंच में, 1.5 इंच में, ये मेरे पास सारे मौजूद हैं। रिबोन के लिए और सिविक EK EG जिनके रिम का साइज़ छोटा है, जैसे 5JG होता है, 5.5 होता है, 6.5 होता है, 7JG होता है, 8JG होता है। जैसे 6JG का रिम है या 6.5JG का रिम है, आपने उसको बाहर निकालना है, उसके लिए स्पेशल इस्तेमाल होते हैं। लोग अक्सर लोकल करते हैं, मगर ये ब्रांडेड है। उसके बाद मेरे पास ये एक स्टीयरिंग व्हील आया हुआ है FD का, जिसमें क्रूज कंट्रोल भी है और मल्टीमीडिया भी है। ये आप देख सकते हैं, चल ये देखें, इसमें ये क्रूज कंट्रोल भी आ गया, ठीक है। और ये देखें, इसमें मल्टीमीडिया भी आ गया। ये हमारे पास ये स्टीयरिंग व्हील भी आएगा अगर किसी भाई को चाहिए हो, ये भी मौजूद है। और ये यूज़ में FPR आया हुआ है, अगर किसी भाई को चाहिए D वगैरह पे लगाने के लिए, ये भी मेरे पास मौजूद है। और कुछ इंजन आए हैं मेरे पास, वो भी मैं आपको विज़िट कराता हूँ। ये सामान का गेड़ा मैंने आपको करा दिया, बाकी का मैं आपको बताता हूँ। दो और भाइयों, एक हमारे पास ये R1NZ आया है, विट्स का 1000 cc, जिसमें ऑटो ट्रांसमिशन है, कैट शैट लगा हुआ है, इंजन कंप्लीट है। क्योंकि मेरा दूसरे चैनल पे खानकी वाले पे, उस पर आपने ब्लॉग देखना है, आज शायद ये कल अपलोड होगा, उसमें मैंने RS 1500 कन्वर्ट किया वेट्स, तो ये इसका इंजन निकला है और ये तकरीबन 60% है। 60% अगर किसी भाई ने लेना हो वो रब्ता कर सकते हैं। ये इंजन भी मेरे पास कंप्लीट है, इसका कंप्यूटर, वायरिंग, ईच एंड एवरीथिंग, इसका बॉक्स हो गया और ये कोयले साथ लगी हुई हैं, इंजेक्टर्स वगैरह, थ्रोटल की कंडीशन आप देख सकते हैं। इसकी वायरिंग भी मेरे पास पड़ी हुई है और कंप्लीट इसका क्या कहते हैं, इसका बाकी जो जो छोटे छोटे सामान कम में आपको नज़र आ रहा है ये भी मेरे पास मौजूद है, आपको कंप्लीट ये मिल जाएगा। इसके माउंट भी इसके साथ हैं, क्योंकि RS 1500 के लिए माउंट भी चेंज करने पड़ते हैं। ये कंप्लीट है, ये कंप्लीट आपको मिल सकता है। बायो में नंबर है, अगर किसी भाई ने लेना हो या प्रोजेक्ट में करना हो किसी गाड़ी में, या ओरिजिनल उसमें डालना हो बिट्स में, तो रब्ता कर सकते हैं। और प्यारे भाई, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मेरा EG प्रोजेक्ट था ये वाला, इसमें से ये इंजन निकल चुका है इस तरह, इसमें फिट कर दिया था, मगर भाइयों ने इतराज़ किया कि यार ये गाड़ी हमें के साथ चाहिए, तो इसके अंदर के रेडी कर रहा हूँ, इसके लिए ये वाला। और इस इंजन, ये इंजन मेरा फॉर सेल है, D17 है, असम्बली इसकी काबली है और गैसकट भी इसकी ओरिजिनल लगी हुई है, पतरी वाली। ये देखें D17A, इंजन की कंडीशन आप देख सकते हैं, हेडर लगे हुए हैं और कंप्लीट है, कंप्यूटर वायरिंग के साथ, हर चीज़ साथ है। किसी भाई ने लेना हो तो मैं से रब्ता कर सकता है। बाकी इंजन की कंडीशन जो है आपको मैं चेक करवा देता हूँ, अंदर से ओके है, देख सकते हैं आप। और इंजन की कंडीशन, सामान तकरीबन सारा पूरा ही है, शिफ्टर शूटर साथ है। अगर किसी भाई ने EK या EG में डालना हो
इसका सामान भी सारा कंप्लीट है। और जिस भाई को ने लेना हो वो मेरे से रब्ता कर सकता है। जैसे कि जो एग्जॉस्ट के ओनर है वो भी आ चुके हैं लेने के लिए। ये हमारे भाई हैं प्यारे, इन्होंने मेरे से भी कोड करवाई है, K24 डलवाया। जी भाई बताएं क्या कहना चाहेंगे। मैं तकरीबन कोई 1-1.5 महीने पहले इस गाड़ी में मैंने अकॉर्ड है CF3, उसको मैं सेटअप डलवाया था K24 का ऑटो गियर के साथ ही। लेकिन उसका जो एग्जॉस्ट था उस टाइम पर जो है वो अवेलेबल नहीं था चैम्बर्ड में। तो मैंने लाला जी से रिक्वेस्ट की थी कि वो ढूंढे को एग्जॉस्ट। तो तकरीबन 1.5 महीने के बाद लाला जी ने जो है वो एग्जॉस्ट हमें ढूंढ दिया और ये माशाल्लाह बहुत बेहतरीन एग्जॉस्ट है। और अभी इसको इंस्टॉल करेंगे इंशाल्लाह। वो फिर कहते हैं सबर का फल मीठा होता मीठा है, इन्होंने होता है, वेट तो बिल्कुल किया काफी बिल्कुल मगर बिल्कुल। चीज इनको बहुत अच्छी मिल गई है। बाकी फिट करके आप इसका साउंड भी सुनवाते हैं। बाइकर व्यू आपने देख लिया है, इंशाल्लाह फिट होने के बाद मैं इसका रिजल्ट भी आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये लाइटें भी आई हुई हैं जो मैंने अपनी EG हैड से उतारी हैं। ये भी फॉर सेल हैं, जिसके साथ दोनों पार्किंग है और हेडलाइट्स हैं। मगर इनमें एक मसला है, मैं आपको बता दूं, एक तो इसके नक्के रिपेयर हुए हुए हैं और एक प्लास्टिक की है और एक शीशे की है। जिस भाई को चाहिए वो बायो मेरे पास बायो से नंबर लेके मुझे कॉल भी कर सकता है और इनबॉक्स भी कर सकता है। और ये लाइटें फॉर सेल हैं, जिस भाई को चाहिए हो, जिसने EG पे लगानी हो। ये कंप्लीट सेट है मगर यह है EG हैच वाला। पार्किंग आपको चेंज करनी पड़ेगी। और अब ढेर सारा अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।